बस नीचे वालों के चल रहा है ना काम ये 37D। ये देखिए सिग्नेचर 37D मिलीनिया 3 का काम स्टार्ट ऑलरेडी हो चुका है। एक्सक्लूसिव वीडियो ओनली फॉर यू। 37D मिलीनिया 3 37D मिलीनिया 3 का काम स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए यहाँ पर ये नीचे से खुदाई हो रखी है। देखिए ये क्रेन खड़ी हुई है, ये सामान पड़ा हुआ है इधर। ये इधर भी खुदाई कर रखी है। देखिए ये देखिए खुदाई चल रही है इधर। ये देखिए इधर देखिए ये भी 37D का बैक साइड पीछे वाला पार्ट है। ये ऑलरेडी काम स्टार्ट हो चुका है यहाँ पर। और काफ़ी स्पीड से काम चल रहा है यहाँ पर। तो हम चलते हैं वापस। ये देखिए और बड़ी तेज़ी से काम चलता हुआ है।
और इसी स्पीड से काम चलता रहा तो 3 सालों के अंदर ये डिलीवरी अपनी टाइमली पर कर देंगे। 3 से 4 सालों में 1 आध साल एक्स्ट्रा हो सकता है। भैया सिग्नेचर वालों का ही है ना ये? सिग्नेचर वालों का है किसका है ये? ये सिग्नेचर वालों का है किसका है? ये जगह सिग्नेचर का।